अरे कोई ना, क्या कर रहे हो? इतनी जल्दी जल्दी क्यों खा रहे हो? इतनी भी क्या भूख लगी है? अगर इतनी जल्दी जल्दी खाओगे तो गले में खाना फंस जाएगा। बहुत यम्मी लग रहा है इसलिए जल्दी जल्दी खा रही हूँ। कोई ना, हमें धीरे धीरे खाना चाहिए। अगर हम जल्दी जल्दी खाएंगे तो हमें एक हिकअप्स आ सकते हैं। अरे गड़बड़ हो गई, अरे सीटी बच गई। मैंने तो आपको पहले ही वार्निंग दी थी, अब मेरे को कंप्लेन मत करना। हिकअप्स क्यों आते हैं? कोई ना की क्यूरियोसिटी फिर से शुरू, के क्वेश्चन फिर से शुरू हो गए। इसके क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए मुझे थोड़ी रिसर्च करनी पड़ेगी। कहाँ है मेरा लैपटॉप? आ गया मेरा लैपटॉप। सर्च व्हाई डू वी गेट हिकअप्स। हाँ, समझ में आ गया। आपके लंग्स के नीचे एक डायफ्रेम होता है। जब वो डायफ्रेम इरिटेट हो जाता है तो आपको आते हैं हिकअप्स। सही पकड़े हैं। ये डायफ्रेम इरिटेट होता है जब आप एयर स्वॉलो कर लेते हैं। एयर स्वॉलो करना मतलब जब आप जोर जोर की हंसते हैं और जब आप जल्दी जल्दी खाना खा लेते हैं। वो सब तो ठीक है, बट ये कैसे ठीक होंगे? अभी इसका भी सॉल्यूशन ढूंढती हूँ। मिल गया सॉल्यूशन नंबर 1। होल्ड योर ब्रेथ। कोई ना, अपनी सांस थोड़ी देर रोक के रखो, ऐसे ऐसे करके। ठीक हुआ? नहीं। अरे यार, सॉल्यूशन नंबर 2। एक मिनट रुको, अभी आई। कोई ना, ये लो, ये हॉट वाटर है, इसे 1 ब्रेथ में पी लो, ऐसे एक बारी में। ठीक हुए? नहीं। अभी सॉल्यूशन नंबर 2 भी काम नहीं आया। और रिसर्च कर। सॉल्यूशन नंबर 3। डकार मारने आते? हाँ। मारो, ठीक हो जाएगा। ऐसे नहीं। हाँ? ठीक हुए? चलो ठीक है, फिर मैं सॉल्यूशन नंबर 4। सॉल्यूशन नंबर 4 के लिए आपको सोफे पे जाना पड़ेगा। ओके। कोई ना, मैं हूँ आपकी डॉक्टर जो अभी आपके 2 मिनट में हिकअप्स ठीक करने वाली है। हाथ ऊपर करो। अब क्या हिकअप्स ठीक हो गए? हाँ। देखा, कर दिया ना डॉक्टर ने इलाज। थैंक यू दीदी मेरे हिकअप्स ठीक करने के लिए। क्या एनिमल्स को भी हिकअप्स आते हैं क्या? इसका आंसर सिंपल है। जैसे अब हमें पता है कि डायाफ्रेम के इरिटेट होने से हमें हिकअप्स आते हैं, तो जिन एनिमल्स के पास डायाफ्रेम होता है उनको आते हैं, जिनके पास डायाफ्रेम होता ही नहीं उनको नहीं आते। और जैसे फिश और टर्टल के पास डायाफ्रेम नहीं होता इसलिए उन्हें हिकअप्स नहीं आते। हॉर्स, किटन्स और डॉग्स के पास डायाफ्रेम होता है इसलिए उन्हें हिकअप्स आते हैं। थैंक यू दीदी। पता है, बड़े लोग ना कभी कभार कहते हैं कि जब हमको हिकअप्स आते हैं ना तो कोई हमें याद कर रहा होता है। आपको कोई याद कर रहा था क्या? कौन? दस्या। फ्रेंड्स, आपको पता है जब मैं रिसर्च कर रही थी ना तो मैंने एक बहुत अच्छी चीज़ पढ़ी थी। एक आदमी जिसका नाम है चार्ल्स ऑसबॉर्न, उसे एक बार हिकअप स्टार्ट हुए थे और वो 68 इयर्स तक कंटिन्यू हुए थे। मतलब उसे 68 इयर्स तक हिकअप्स ही आते रहे। Oh my god. इतना समझा समझा के मेरा गला ही सूख गया। चलो थोड़ा पानी पी लेती हूँ। और लाया जाए। मुझे भी इसका इलाज पता है। हो गई, अरे छुट्टी हो गई। बस ठीक हो गए। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। एक्शन। क्या शुरुआत? एक्शन। पता करो करो, कोई नहीं, एक मिनट। पता है।
हंसी आ रही। पहले के लोग अगर हम जल्दी जल्दी खाएंगे तो हमें एक हिकअप्स आ सकते हैं। ऊपर देख के ऐसे पापा लाइट ब्रेक हो रही थी, आप बंद हो गई। हो गई, अरे छुट्टी हो गई, हो गई, अरे छुट्टी हो गई। ये हिकअप्स की बात है। थोड़ी ट्रेंडिंग थोड़ा फन, जिया कोई वादों में है, फन लर्निंग विद जिया एंड कोई ना।